ये है चिड़िया खाना कोलकाता का। ये यार बहुत छोटा है, बच्चा लग रहा है। नाइस पेंटिंग। वाह खतरनाक रास्ता। ये रहा मंकी। वाह वाह वाह। कहाँ जा रहे हैं बाबू? वापिस पार्क। दिखाई पड़ा आपको? ये देखो टाइगर। ये देखो क्या ये हंस। और वहाँ पे पैरोट। ये रहा येलो पैरोट। जू के अंदर लगा हुआ पार्क। इस दिन वो टाइम हो गया सोने। ये देखो ये रहा, बस सोया हुआ लग रहा है। ये कौन सा पक्षी है भैया? ऊर्जा में ऐसे